लेटेस्ट ऑनलाइन मैंने रैम अपग्रेड करनी है हमें। स्टैंड हमने हटा दिया है और अभी हमें नहीं पता ये कहाँ से खुलेगा, हम देखेंगे इसको ज़रा थोड़ा सा। हमें इसमें रैम अपग्रेड करनी है तो न्यू रैम, ठीक है जी। मैंने थोड़ा सा टूल, 2 सर्जिकल ब्लेड, ठीक है, बड़े ध्यान से यूज़ करने पड़ेंगे, हाथ पैर काट सकते हैं। और कोई भी ATM कार्ड 2 मैंने अरेंज किए हैं इसको खोलने के लिए, ठीक है जी। अभी मैं इसको शुरू करता हूँ, देखेंगे पहले कहाँ से खुलना शुरू होगा। तो पहले हम ये आगे की पट्टी ही कोशिश करेंगे, निकलेगी शायद ये, तो निकल गई, ठीक है जी। कुछ नहीं करना है, इसको साइड रखेंगे। अब हमें स्क्रू खोलने हैं, ठीक है जी। ये स्क्रू खोलेंगे हम, स्क्रू ड्राइवर। स्क्रू निकाल लिया हमने। अब इसको उठाएंगे, एक माइनस का छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर या ट्वीज़र लेंगे, ठीक है जी। ट्वीज़र हमने ले ली, ये हम यहाँ से दबाएंगे इसको ऐसे करके, ठीक है जी। एक और ले रहा हूँ, 2 टूल चाहिए मुझे शायद। ये टूल लाया हूँ, ठीक है जी। 2 ट्यूज़र ले आया, एक स्टैचू लाए और एक छोटा पेचकस का स्क्रू ड्राइवर। हम एक तरफ से इसको ऐसे उठाएंगे, ठीक है जी। और ये जो कार्ड है, हम इस कार्ड को यहाँ ऐसे अंदर डालेंगे और इसको ऐसे हल्का सा उठाते हुए इसको ऐसे उठाएंगे। ये देखिए, ये आ गया। ये इस कार्ड को हमने यहाँ रख दिया, ठीक है जी। अब ऐसे ही ये कार्ड हम यहाँ दूसरी तरफ फंसाएंगे, इसको हल्का सा उठाएंगे और ये कार्ड को हम अंदर डालेंगे। खुला, ठीक है जी। अब ये ट्यूज़र हम इसकी खुली जगह पे वापस डालेंगे ताकि दोबारा लॉक ना हो वापस। और इस कार्ड को थोड़ा आगे स्लाइड करेंगे हम, ठीक है जी। खुल गया। अब ये ट्यूज़र को यहीं छोड़ देंगे। अब दूसरी तरफ आएंगे, ये यहाँ कार्ड फंसा हुआ है, इसको हल्का सा हाथ से पकड़ के मैं इसको दैट्स ऑल। अब ये कार्ड मैंने बाहर निकाल लिया और ये ट्यूज़र इधर निकल गई। अब मैं इसको ऐसे उठाऊंगा और आगे से थोड़ा पुश खींचूंगा अपनी तरफ को। थोड़ा सा लॉक है अभी शायद। अब क्या करेंगे, हम इस कार्ड को यहाँ बिल्कुल और टॉप में दोबारा डालेंगे और इसको ऐसे करके उठा देंगे। हार्ड नहीं है ज़्यादा, ख़राब है ATM कार्ड, ठीक है जी। ये देखिए खुल गया, देख सकते हैं आप। अब क्या करना है, बस अब हमें इसको हल्का सा रखें ताकि ये दोबारा लॉक ना हो। तो हम इसमें कुछ ऐसा चीज़ रख देंगे बीच में ताकि ये लॉक ना हो दोबारा। और रैम उठाएंगे, न्यू रैम। इसको वापस रख के एक बार डिस्प्ले देख लेते हैं, ठीक है। चार्जर चार्जर लगेगा 150 वाट का, ठीक है। कम से कम 150, बड़ा ऑल इन वन है, 150 वाट का चार्जर लगेगा। HP ब्लू टिप,
ऑन हो गया। डिस्प्ले आ गया, रैम बढ़ गई, 8 GB थी 16 GB हो गई। दैट्स ऑल, बंद कर देते हैं। अब हम इसको पैक करना है वापस। इस ATM को वापस इसके कॉर्नर पर रखेंगे ऐसे करके, और इसको हल्का सा ऐसे दबाना शुरू करेंगे ताकि इसके लॉक वापस चढ़ जाएं। अगर कोई लॉक निकला हुआ है तो वापस स्क्रू कस देंगे एंड देन दैट्स ऑल। आप वापस कवर लगाएंगे, आपका ऑल इन वन रेडी है, रैम अपग्रेड हो गई है। थैंक यू। यही ना। यहाँ अपग्रेड हो गई है। ये मॉडल है HP 24-CR0। पैक कर दिया है प्रॉपर।